असं. ये सही है ना? इनको इस काम को देख एक अरे प्लेट निकालो, प्लेट निकालो, खाने का प्लेट निकालो, खाने का प्लेट निकालो, अरे खाने का प्लेट निकालो. अरे खाने का प्लेट निकाल दो भाई. वो किधर लेके जा रहे हैं यार. भाई को हिला मंगलमूर्ती मोरया, गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया, पुढच्या वर्षी मोरया, गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया.